अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज आपको पल्मोनॉल सिरप का रिव्यू करवाएंगे और इसके बारे में बात करेंगे कि ये किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्या ये हर कोई इस्तेमाल कर सकता है या क्या इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी हैं, इसके क्या बेनिफिट हैं। तो सबसे पहले आपने देखना है कि पल्मोनॉल सिरप के नाम से है और ये खांसी का सिरप होता है। इसकी कंपनी की बात करें तो CCL कंपनी की है। इसकी प्राइस की बात करें 175 रुपये इसकी प्राइस है। अगर हम ये बात करें कि इसके अंदर क्या क्या सॉल्ट है, क्या क्या इसके अंदर डाला गया है, इसमें देखें पोटाशियम बाइकार्बोनेट डाला गया, इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड डाला गया है, मेंथोल डाला गया, इसके अंदर अमाइनोफाइलिन डाला गया, पोटाशियम भी डाला गया। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर डाली गई हैं जो कि खांसी के पेशेंट को इस्तेमाल करवाया जाता है। अगर खांसी बलगम वाली है तो उसके लिए भी बहुत बेनिफिट होता है। कुछ जो है ना डॉक्टर इसको डायरेक्ट रिकमेंड नहीं करते क्योंकि ये अल्कोहल के साथ होता है, इसके अंदर हल्की सी डेटिंग होती है, तो ये इसको डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जब भी इस्तेमाल करना है अपने डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट करना है। सिरप लेने से पहले अगर इसकी सील खुली हुई है तो फिर आपने इस्तेमाल नहीं करना, इसको चेक कर लेना है, डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना है। अगर फार्मासिस्ट से ले रहे हैं तो उससे भी कंसल्ट कर लेना है। तो मेडिसिन को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। अगर आपको इसका साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, यानी कि आपको हेडेक हो रही है, आपको वॉमिटिंग हो रही है, आपके एलर्जी होना शुरू हो गई है, आपको घबराहट हो रही है, चक्कर आ रहे हैं, तो आपने मेडिसिन को एक दफ़ा रोक देना है। तो अपने डॉक्टर से अगेन कंसल्ट करना है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। इस तरह की कोई भी मेडिसिन हो उसको इस्तेमाल करने से पहले आपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना है, अपने चेकअप वगैरह करवा के फिर मेडिसिन इस्तेमाल करनी है। और ये बच्चों की पहुंच से भी दूर रखा करें। बाद में ऐसा होता है बच्चे इस्तेमाल कर लेते हैं, उनको पता नहीं चल रहा होता, तो वो फिर बच्चे बहुत साइड इफ़ेक्ट का सामना करते हैं। तो इसी को आपने गौर करना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।